સો હું ચિરંતના ભટ્ટ ગુજરાતી મિડડે ડિજિટલ એડિટર તમારા સૌનું સ્વાગત કરું છું અને આજે આપણે મળવાના છીએ હર્ષ છાયાને હુ ડઝન્ટ નો હિમ યસ હર્ષ ઇઝ ધેર વિથ અસ ગિવ મી અ મિનિટ હાય હાય કેમ છો મેં હું મજામાં બસ ફર્સ્ટ ક્લાસ સો યા જસ્ટ બિફોર યુ જોઈન્ડ અમે યાદ કરતા હતા તમારી ટેલિવિઝનની જર્ની એન્ડ એક્સેલન્ટ વર્ક ધેટ યુ હેવ ડન ઇન થિયેટર and of course about Churan ane aaj aa badhani j apne vaat karvi che before we you know get into those fun absolutely exciting conversations I'm sure badhana j man ma gai kale je ghatna ghati eno bhar atyare je mumbai ma akash goram bhailu che ne em badhana man kya goram bhaila che ane tame as an actor industry ne bahu najik thi joyi che ane hu personally evu manu chu ke it's not only about being an actor પણ કોઈ પણ માણસ આ પ્રેશર માંથી પસાર થઈ શકે છે so what would you say you know એક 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 જનરેશન એવી છે જે કદાચ ઇમોશનલી વધારે ફ્રેજાઇલ છે what would you like to say to them as someone who has great experience of working for so many years the first thing I would want to tell this generation is એવું કઈ નથી એટલે ચિંતા કરવાની વાત I guess that it's just that there's too much instant information available nowadays kya thaidle tamne khabar padi jaye enathi vishesh kai che ne kaan ke suicide to thata j hoy che ne thata aave che ne aaje pan thai che pan aaje kya thai che to jara vichitra vastu thai jaye che karan ke ya pachi ola photo pan tamne batava mande loko khechi lida hoy je batava ma aajkal aave aaye ane lene pan e chale che so I guess it's just the question of the information that is instantly available all mane new zealand na ko khona ma kya tha tumne ya 5 second ma khabar padi jaye twitter upar ki facebook upar etle amne em lage are baap re shu thayu I mean not that suicide is a normal thing ane to thaya kare vaanto nahi that's the point but aapne aa generation ne leine je bambu aapto hai je ho kai che nahi etle aa generation am chinta karne jarur nahi I believe they're smarter than what we were some part of time thank you that was I'm sure that was very reassuring because in fact they have more pressure because of to deal with all this humne kya third la khabar na pade 15 di 25 kya khabar padti ho ke bije di saware paper ma tame vaacho ke tame paper vaachta ho ke na vaachta ho cha pita pita vaachta ho ema kai ane ahiya to thai ke tarat badi khabar padi jaye and I believe that they have to deal with far more pressures than we did and they're doing pretty well I guess ye logon takleef vadha rahe hai actually kya sense of detachment they will have to develop I think that will help that to anybody will have to at any point of time tumne ek pote ka to nahi sikho to tumne jeevan sikhvadavanu chhe etle aaj ni to kal ni to thavanu chhe so let's talk about your journey we all saw you I mean I think I was in I think nahi I was in school when we saw you in Tara ane pachi Hasrate ane pachi Swabhiman thanks Hame, thanks for making me feel ancient but also chalo no you are definitely not ancient you still look the same you know and we still get oh my god Harshaya feeling every time we see you whether is this screen or television screen or Randhir the Nagar Mandal is very active today that yeah. that my wife is like very irritated to that thing કારણ કે જ્યાં ચાર મળે બધા અમે નાગર શરૂ થઈ જાય એટલે એ બંગાળી છે તો પહેલા એને સમજણ જ નહોતી પડતી વોટ ઇઝ ધીસ નાગર તો वो हम लोग जब मिलते ना तब हम लोग सब अने पछी गुजरात ने क्या जाओ कहीं पण को कहता है कि को मळवा आवे तुमने तुम्हें नागर छो मैं पर नागर छे ने खिजाए इतनी खिजाए दे आई स्टिल रिमेंबर व्हेन आई मेट हर शी हैड टोल्ड मी कि हम दोनों मिलके बहुत बात करेंगे मैंने बोला हां बहुत अच्छी चटनी हम या आई एम फाइन नंदील आई एम गुड एंड फाइन सो या राखी वैष्णव इज आल्सो देयर सो आई थिंक या एज आई सेड नागर मंडल इज वेरी एक्टिव टुडे बड़ा आपको मेरा दे दिया हेलो प्राउड गुज्जू एक और लेट्स टॉक अबाउट यू नो તમે અત્યારે જે પ્રકારનો ટેલિવિઝન છે તમે હમણાંની પણ સિરીઝમાં કામ કર્યું છે તમે શું ચેન્જીસ જોયા કામ થતું તો એમાં જે પ્રકારની સ્ટોરીઝ હતી એમાં વોટ હેઝ બીન યોર એક્સપિરિયન્સ એઝ એન એક્ટર ધ ચેન્જ ધેટ યુ એક્સપિરિયન્સ મને ધેર હેઝ બીન અ ગ્રેટ ચેન્જ ઇન ફેક્ટ ધેર ઇઝ અ વેરી ક્લિયર ડિમાર્કેશન ઓફ 2000 ધ યર 2000 ધ ફર્સ્ટ એપિસોડ ઓફ Sajbhi Kabhi Bahu Thi
is the point that marks the difference between what it was there and what it was after. And I'm about perche, matlab, well, perche, let's say just perche, you can't give us a jarun. But they had all kinds of different stories. There were 15 लोग हुए तो 15 characters हुए पता नहीं वार्ता हुए क्या क्या कदम आते चलते हुए पची आ एक वो हुए ने पची बज एज हुए बद्दी जग गया है अने बाकी बताए नहीं पाछड़ उभा रही ने ठीक हो जाएगा करते रहे वन में फिर वो चला तो मान उसके बाद अभी एक फिर वही हो गया एक लड़की होती है एक लड़का होता है हीरो हीरोइन होता है उसके आसपास फिर वही चलता रहता है एक ही एक और बाकी सब ऐसे खड़े रहते हैं ठीक हो जाएगा एंड इट गोज ऑन एंड ऑन पहला वो कितना 13 एपिसोड के 26 एपिसोड वो पति जाए देन यू सॉर्ट मूव ऑन अब ये साला खत्म ही नहीं होता कैरेक्टर के बच्चे हो जाते हैं माने ऑडियंस में देखने वाले भी बच्चे माँ दादा बन जाते हैं तब तक वो सीरियल उधर चलता रहता है कैरेक्टर में भी वो जो है बेटे से दादा बन जाता है और देखने वाला भी बेटे से दादा बन जाता है तब तक वो चलता ही रहता है स्वाति सो हम आपके लिए हिंदी में बात करेंगे तो आपने जो बताया कि अब ऐसा है कि मतलब एक कैरेक्टर के उस पे 25 लोग रिएक्शन देते हैं पीछे खड़े खड़े तो एक एक्टर के लिए पहले ज्यादा चैलेंजिंग था ऐसा आपको लगता है काम करना टेलीविजन पे नहीं, चैलेंज तो अब भी है ये भी चैलेंज है इसको करके दिखाओ 4 साल लगातार रोज जाके ये ज्यादा चैलेंजिंग है आपको बोलना है बेटी सब ठीक हो जाएगा अभी 3 साल करके दिखाओ रोज कन्विंसिंगली एकदम बेटी ठीक हो Actually, जाएगा I'm asking, is it frustrating for an actor? दैट डिपेंड्स इट्स अ पर्सनल कॉल एक्चुअली माने ऑल द जोक्स अबाउट बट देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु डू इट And a lot do not do it. Like I have stopped, almost stopped working in television for the last 10 years. Now they hardly I've seen over there. In fact, nowadays a lot of people sort of, "Aap kidhar hain? Aap dikhte nahi hain? Aap kahan hain?" वगैरह चल रहा होता. But then there are a lot of people who do it. It's actually it's a personal thing. Then you it depends on how you look at it. भाई आपको ये है कि भाई अपने को महीने का 30 दिन पैसा आ रहा है, ठीक है. Oh, then that's fine. If that's the way you look at it, it's okay. And that's a choice that you make, so which is fine. But some cannot do that. And unfortunately, I seem to be one of those idiots who cannot do that, even if I have tried. I sincerely tried कि 3 महीने चुपचाप शूटिंग करो फिर एक दिन जाके बोल देता हूँ कि सर मुझे अब निकाल दो अभी मैं नहीं कर सकता so anyway that. But हाँ challenge तो तब भी था लेकिन कुछ लोगों के जैसे फॉर पर्सनली फॉर मी ये ज्यादा चैलेंजिंग है मतलब इसको ठीक से कर लिया 6 साल लगातार एक सीरियल में टिक गए तो मतलब आप बाप हो मतलब हम तो टुच्चे हैं हमसे नहीं होता द काइंड ऑफ फिल्म्स दैट यू हैव डन द काइंड ऑफ रोल्स दैट यू हैव डन डू यू फील दैट यू नो देयर इज दिस चैलेंज ऑफ फिक्सिंग एन एक्टर इन सर्टेन काइंड ऑफ आई मीन यू नो इमेज અને પછી એજ પ્રકારના કામ મળ્યા કરે યુ એન્ડ અપ ડુઇંગ ધ સિમિલર કાઇન્ડ ઓફ વર્ક એન્ડ વોટ હા એવું છે ને ધેટ્સ એક્ઝેક્ટલી ધ ઇટ્સ ડિફિકલ્ટ ટુ ગેટ આઉટ ઓફ ઇટ અને જેમ મને એક કાં તો આ યુએસએ રિટર્ન એમબીએ કાં તો ડોક્ટર બોસ કાં તો મને મી બોસ હે ના બોય એક વો ડોક્ટર હોગા યા યુએસએ સે આયા એમબીએ પઢા હોગા ઓર અચ્છા બંદા હોગા એન્ડ ઇટ્સ વેરી બોરિંગ એન્ડ યુ હેવ ટુ ટ્રાય ટુ સોર્ટ ઓફ get yourself out of it कारण कि तुम्हारे जुदी जुदी वस्तु करवानी इच्छा था और इसीलिए हाँ वो मुश्किल हो जाता है it is a challenge like for example fashion itself is a part which I almost fought for and I snatched it from the director you know it's not that it was given to me fought in the sense that I had worked with Madhur earlier in corporate तो मैंने कहीं एक पढ़ा अखबार में सैटरडे संडे टाइम्स में कहीं वो page 3 में कि मधुर भंडारकर आजकल ऐसा एक एक्टर ढूंढ रहे हैं इस रोल के लिए तो मैंने हुआ मुझे लगा कि यार ये मुझे करना है तो मैंने उनको मैसेज भेजा कि आई एम इंटरेस्टेड इन दिस पार्ट सिंस यू लुकिंग फॉर एन एक्टर तो ही सिंस आई न्यू हिम वी हैड वर्क टुगेदर सो ही सेंट मी अ पोलाइट आई विल कीप इन माइंड काइंड ऑफ थिंग फिर 3-4 दिन उसका जवाब नहीं आया नेक्स्ट सैटरडे संडे फिर मैंने पढ़ा अरे सिद्धार्थ सैन गुप्ता भी है ओफ मेरी जान मार ही डालोगे आज तो तुम फिर पढ़ा कि उनको अभी भी एक्टर नहीं मिला तब तक मैंने ऑफिस में पूछा तो ऑफिस में उन्होंने कहा कि यार वो तुमने बोला था तो वी थॉट अबाउट यू तुम्हारे नाम का डिस्कशन हुआ था लेकिन भाई यू डोंट फिट द पार्ट
मतलब वो कहाँ, एंड आई न्यू दैट दैट कुड बी एन इश्यू, बिकॉज अगर किसी ने मेरे साथ टाइम बिताया है, मुझे जानता है, तो उसको लगा कि ये उस रोल में नहीं फिट होता है. तो उसने कहा कि यार वो नाम आया तुम्हारा, लेकिन ठीक है, गुड एक्टर, गुड एक्टर ठीक है, लेकिन जमेगा नहीं यार, मतलब है ना, वो सब ठीक है, बट नो. सो आई सेड फाइन. सो देन आई डिड माय ओन टेस्ट. एटले आई वेंट टू लोखंडवाला में एक दुकान से, वहां मैं भूल जाता हूँ, मेकअप और विग और सबकी एक बड़ी दुकान. तो वहां से मैंने एक विग खरीदी, थोड़ा बहुत मेकअप का सामान खरीदा. आई डिड अ टेस्ट ऑन माय ओन सेल्फ. टेस्ट लेके उसके पास गया, इट वाज लाइक तुम पीछे पड़ गए यार मेरे. मैंने ये बनाया है, इसको देख लो यार, बड़ी मेहनत की है. तो ही सेड अच्छा ठीक है, अभी नहीं, मैं बाद में देखूंगा. सो मैंने वो डीवीडी बना के जो है उसको दे दिया मैंने ऑफिस में. फिर 8-10 दिन उसका कोई फोन आया नहीं. सो आई वाज लाइक चलो ठीक है, आई कांट डू एनीथिंग मोर देन दिस एज एन एक्टर. And then on the 15th day or something, when I'd forgotten about it, I suddenly one evening I get a call from the chief from there, from the office. So, Harsh, क्या कर रहा? मैं कुछ नहीं यार, तुम लोगों ने तो जवाब दिया नहीं. तो बैठो मैं, अब जब कुछ आएगा तो आएगा. So it's like, नहीं नहीं तू कब आ सकता है ऑफिस, तुझ बता, तू कल ऑफिस आ 4 बजे. क्या हो गया? अरे हमको वही चाहिए, तूने जो भेजा है अब टेस्ट करके, दैट इज एग्जैक्टली व्हाट यू आर लुकिंग फॉर. इन फैक्ट आई फ्रीक्ड आउट बिकॉज आई पिक्ड अप जस्ट रैंडम सिचुएशंस एंड आई स्पोक टू द कैमरा एंड ऑल दैट. देव मधुर और उसमें निरंजन में ये भी जो वो हुआ कि किसने स्क्रिप्ट किसने दिया इसको, इसको पता कैसे है क्या बोल रहे क्या क्या नहीं बोल रहे. माय गुडनेस, बिकॉज आई पिक्ड अप सम वेरी टिपिकल थिंग्स दैट दे कुड बी व्हिच you come across people in life, so you know, of course, so that's how I got the part. So wo rehta hai ki aap freeze ho jate hain ek jagah pe aur fir aapko fir wo mehnat karni padti hai wahan se nikalne ke liye. So thoda bahut, so that's how I got the fashion. So yeah, ye che tumhe ulu thai ja tumhare sunke bhai slot kari deta hu, slot fix, we fix you in certain image. Yeah. Yeah, television was pehla no tum, but they had characters, the stories on characters. Exactly. And in films, ma to a hero hai na. Pachi bija bata ula betron scene char scene wala character actors hai. Ma pachi kai wale nahi. Anyway, so that's the case. I think everybody is appreciating your performance in Passion, Karan ke. It was very, very mean, but we loved him. I mean, we wanted to see more of him in the story. Yeah, I like it. I like doing nasty parts. Boring, but the good parts are very boring. It's very boring. I agree. Good is boring. Good is very boring. How did you manage that accent in Passion? The accent. The accent was no. It was picked up from the people I know around me. That lisp and the accent and all this was like ek accent kahin se liya tha, lisp kahin aur se liya tha, wo sab ko jod jad ke fir kuch matlab, well, how should I put it, I avoid not to talk like that, but you know, I worked on my character that, well, so he worked on his character, guys, as you can hear him say. ફિલ્મો નું પણ જે મટીરિયલ છે એનું પણ જે કોન્ટેન્ટ છે એમાં પણ બહુ ચેન્જ થયો છે. બહુ ઇન્ટરેસ્ટિંગ ફિલ્મો પણ બની છે ને હવે તો ઓટીટી પ્લેટફોર્મ પર પણ બહુ જ બધું નવું થઈ રહ્યું છે. સો વોટ ઇઝ ઇટ ધેટ ટેમ્સ યુ એન્ડ આર ધેર થિંગ્સ ધેટ યુ રિયલી વિશ ઓર ફીલ કે આઈ શુડ હેવ યુ નો મે બી દે શુડ હેવ અપ્રોચ મી ઓર આઈ શુડ હેવ અપ્રોચ ધેમ આ કરવા જેવું હતું. Have you felt that for certain characters or certain films? No. Like for example, when I felt that, I approached it my way. Like for example, Fashion. Sometimes it works, sometimes it also doesn't work. In the sense ki ek baar, so it's like the point is ki when the work come, mere paas kya role aa raha hai aur mujhe pasand hai ki nahi pasand hai, usse zyada main dekhta nahi hu ki wo. Kahi baar aapko hota hai ki wo role mujhe karna hai, to aap koshish kar lete ho, jaise Fashion mein kiya. कई बार वो काम कर जाता है, कई बार एकदम उल्टा पड़ता है. यू कैर इन टू वेरी एम्बेरसिंग सिचुएशंस. लाइक एक बार मैंने फिर ऐसी पेपर में पढ़ा कि राम गोपाल वर्मा एक नई फिल्म बना रहे हैं और एक वो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है, उस पर एक फिल्म बनने वाली है. तो मैं रामू के ऑफिस पहुंच गया. तो उसने कहा यस हर्ष. तो मैं कहा मैं मिलने आया हूँ आपसे. तो आई वेटेड फॉर हिम, देन लंच ब्रेक हुआ. सो ही टुक मी, कम लेट्स हैव लंच. So he said, yes, what is it? So I said, मैंने पेपर में पढ़ा कि वो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट का आप कोई फिल्म बना रहे हो, तो आई वुड लाइक टू टेस्ट फॉर द पार्ट. तो खाना खाते खाते उसका खाना रुक गया. हर्ष,
Nana is already doing the part. I was like, okay, thank you. So, but then that you have to be open for that. It might work and it might fall on its face. वो risk आपको लेना पड़ता है, लेना लेने की आप में हिम्मत होनी चाहिए, कभी ठीक होगा अगर नहीं होगा नहीं होगा, you laugh it off and come back. तो मैं उधर ही उसके सामने ही हंसने लगा कि मैंने कहा अच्छा ठीक है सॉरी यार मैं जाता हूँ. तो कहा उसने नाना पाटेकर को कास्ट कर लिया था और कहा मैं गया उसके पास कि मुझे वो रोल करना है. There is a compliment from you from Rupa. Loved your 24 season 2. 24 season 2. 24 season 2. Oh yeah, thanks. Yes, yes. I was in 24 season 2. Anil Kapoor ke saath. Yeah, that was good fun. That was one of the very few projects. नहीं नहीं वो कुछ बहुत कम कामों में से एक है जो मैंने किया पिछले 10 सालों में. Was it by choice or you were busy creating something else because we also know about Aasma Se Gire Khajur Mein Aake. Khajur Paitke happened because I had a lot of time in hands. It was not, it was by choice in the sense that I was not happy doing what I was doing. The daily soap situation. So one day reached a point ke main ek bar khana khaunga lekin main set pe nahi jaunga. Aisa kuch ho gaya mere dimag mein. To phir maine band kar diya. So mera almost like 95-98% kaam mera band ho gaya. Most of my work is in television. फिर मैं वेला बैठा था, खूब टाइम था मेरे हाथ में, क्या करोगे. तो या तो आप मैंने आलतू फालतू काम कर सकते हो, खूब खा सकते हो, खूब पी सकते हो, खूब मैंने है ना, बट लगा कि नहीं. सो आई स्टार्टेड राइटिंग बिकॉज आई हैड अ लॉट ऑफ टाइम, क्या करें. सो फ्रॉम राइटिंग इट स्टार्टेड हाफ अ पेज टू वन पेज टू अ स्टोरी टू अ स्क्रिप्ट व्हिच इवेंचुअली लेड टू द फिल्म खजूर पेड़ के. सो ये तो मैंने स्टेपिंग बैक वॉज चॉइस in the sense that I didn't want to do what was going on. So, and then the rest of it happened because, well, you're sitting doing nothing, so what do you do? Someone is saying that people don't have guts to accept rejection. Moreover, be vocal about it and accept it in such a, with such a grace. So what do you have to say about it? How have you cultivated that atlatli harsh industry ma? You have to know your limitations. You have to know your truth in the sense ki bhai ek to aapko kisi ne bulaya nahi yaar, theek hai. Aap khud Delhi se aa gaye, aapko actor banna hai, aap aa gaye. Ab aap aaye ho to logon ko to log to ruke nahi the ki main utrunga station se aur sare director line mein khade hain, mala leke band party khadi hai, harsh chahe aap kahan the. And apart from that, aap akele nahi ho. There are like thousands of people wanting to do what you're doing. So you have to know that and you have to go along with it. वो अब अगर आप मति भ्रमित हो तो फिर क्या होगा, उसका कुछ नहीं हो सकता. So unfortunately for me, I can look at things that way. I can laugh it off. जैसे ये रामू का हुआ तो मुझे वो कहानी बताने में शर्म नहीं आती किसी को कि भाई नाना पार्टी का रोल कर रहा था, मैं चला गया मांगने. In fact, I find it funny. It's a nice thing to talk about. So it's a personal thing actually, I guess. कि भाई नहीं हुआ नहीं हुआ. And मतलब especially when you come from outside and want to do something that people are not sort of waiting for you here anyway. So you have to understand, माने वो जो harsh reality वो कहते हैं वो harsh reality खुद को पता होनी चाहिए ना, मतलब. तो maybe my name also helps to understand it. I connect with it. Well, that's a bad one, but never mind. हिंदी का हर्ष और अंग्रेजी का हर्ष. सो बीइंग अ गुजराती, गुजराती थिएटर करता तमे हिंदी मा, એટલે આઈ એમ નોટ સેઇંગ કે તમે નથી કર્યો ગુજરાતી થિયેટર, પણ યુ હેવ ફાઉન્ડ યોર કમ્ફર્ટ વિથ હિન્દી થિયેટર મોર, વાય સો? મેં દિલ્હી માં બડા હું તો હિન્દી મેરી ભાષા હો ગઈ હે, ઇન ધ સેન્સ કે હમારે ઘર મે જો થોડા બહોત, માય મધર યુઝ ટુ ઇન્સિસ્ટ કે ગુજરાતી માં વાત કરો તો વો 15% જો હે ગુજરાતી માં લોકો વાત કરતે. અચ્છા, बाकी बाहर पूरी दुनिया हमारे दोस्तों की स्कूल कॉलेज, मोस्ट ऑफ द टाइम दैट वी स्पेंड आउटसाइड विद फ्रेंड्स, वेदर इन द इवनिंग और आउटसाइड एट स्कूल और कॉलेज, यू नो 24 में से आप जो है लगभग 17-18 घंटे हिंदी भाषा में ऑन एंड ऑफ जो है बाहर रहते हैं, तो उसमें हिंदी बात होती है. हम तीन भाई हिंदी में बात करते हैं, हम अपने बाप से हिंदी में बात करते हैं, हमारी माँ जो है वो लड़ती रहती थी तो उनके साथ गुजराती गुजराती हिंदी शिफ्ट होता रहता था. And we also got into a very funny habit. All the family that is in Gujarat, whom we used to go and meet in vacations,
ત્યાં એ લોકો જયારે ગુજરાતીમાં વાત કરવાની ટેવ હતી, આજે પણ છે, એટલે ત્યાં ગુજરાતી વાત કરતા હોય. અને ઘણા બધા કઝન્સ છે જે બહાર મોટા થયા છે, દિલ્હીમાં ઘણા બધા હતા, તો અમે લોકો હિન્દી વાત કરતા હોય. સો એટ ટાઈમ્સ ઇઝ ફની સિચ્યુએશન ઓલસો કે ઇધર કિસી સે બાત કર રહે હૈ તો અહીંયા ગુજરાતીમાં બોલતા હોય ઓર યહાં હિન્દીમાં બાત કરને લગતે હૈ. તનાદન શિફ્ટ હોતા હૈ એક સેકન્ડ. સો એનીવે દેટ ઇઝ બીકોઝ ઓફ દિલ્હી એન્ડ દેટ હિન્દી હેઝ હેપન. And I worked in Gujarati theater. So the pehla I did one play called Shirat Chet, Paresh Sathe Jato. That was my first thing I did in Bombay. Ema mari ek line ni entry hati. Avanu ne ek painting mukhi danu ne kya a bhaiye mokleya che. Emu kya kahi ne pachi bahar avi janu. Ane ema pan Paresh mane kokshu ma bahu vadi na ke. Aaj shu karu yaar te. And I was like, kya kiya? Ek hi to line hai. किसी दिन बोले आज तूने बहुत अच्छा किया और मुझे समझ में नहीं आता था कि यार आज ऐसा क्या. बट एनीवे दैट वाज फन. पांच छह महीने वो किया. उसके बाद बहुत सालों बाद मैंने एक गुजराती प्ले किया. वो भरत ठक्कर उसके प्रोड्यूसर थे और बकुल ना बार बागी गया करके एक मैंने प्ले किया था. वो प्ले के भी छह शो में 12 बज गए तो वो मैंने कुछ बहुत से छह शो किए. बकुल ठक्कर बेचारे को लगा कि टेलीविजन वगैरह में इसका बहुत नाम है तो इसको लेंगे तो प्ले चलेगा और ये होगा और वो होगा. तो ऐसा कुछ हुआ नहीं उस प्ले का. वो कुछ छह शो में बंद हो गया. बीच में ऐसी एक कोशिश की थी. बट वो आई प्रिफर द हिंदी वन. मुझे वो जवा नहीं है एक्चुअली पर्सनली. ढाई घंटे इट्स ऑलमोस्ट लाइक यू नो 200 मीटर रेस. इट्स अ मैराथन दैट टू रन एज इफ इट्स अ स्प्रिंट. लंबा ढाई घंटे का प्ले है लेकिन 100 मीटर रेस की तरह धड़ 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 उसमें दौड़ना पड़ता है. आप पॉज भी नहीं ले सकते. बट एनीवे सो यू हैव डन अ गुजराती प्ले. वो चला नहीं तो ऑब्वियसली बाकी लोगों ने फिर कभी मेरे मेरे लिए सोचा नहीं कि इसको लेना चाहिए. आई वुड से दैट एज एन एक्टर द पेस ऑफ द द गुजराती प्लेस डिडंट सूट यू. सिंपल एज सिंपल एज दैट. नो नो इट्स नॉट. इट डिडंट वर्क. आई डिड वन. इट डिडंट वर्क. Yeah. Who knows? If I may do another one, it might work. But I don't know. I've not done it. And I'm also not. क्योंकि मुझे इतनी हिंदी बोलने की आदत है ना कि भाई देखो नागर मंडल गुस्सा मत हो जाना. अभी है ऐसा. उसका कुछ कर नहीं सकते. गुजराती हूँ. वाची सकूँ छू. ना ना हूँ. लखी सकूँ छू. वाची सकूँ छू. बोलू छू. एटले एटलू बस बाकी. हाँ भैया हजे केटलू बच्चे की जान होगी क्या. And let's talk about Humsafar because ghana bada vakhat ina ghana bada shows thaya chhe and at that play talks about a very sensitive it's not an issue which is not there. It is very much there but bahut sensitively a story kehvai chhe and storytelling. Basically I want to talk to you more as a storyteller because you know I've been following Churan and Churan is amazing. So let's talk about Humsafar a bit as a story and then let's talk about Churan. So Humsafar to ab wo to likhne wale hi itne bade mane gaal log hain. Javed Siddiqui sahab ka likha hua hai. Main mujhe yaad nahi hai lekin wo Lumna batati hai ki kuch 8-10 iconic lines hain Hindi cinema ki usme se 10 mein se 8 to shayad unki likhi hui hai. Matlab you know वो क्या है. एक तो फेमस जो है वो क्या बड़े छोटे छोटे शहरों में क्या है वो लाइन शाहरुख खान की. बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है. तो ऐसी उनकी 8 या 10 लाइनें उनकी लिखी हुई हैं इस इंडस्ट्री में जो ऐसे बोली जाती. तो सो या इट्स रिटन वेल एक्चुअली. दैट्स द बेस्ट पार्ट ऑफ इट. तो उसमें हमारा कुछ नहीं है. एक अच्छा मेटीरियल एक्टर के हाथ में आता है तो अपने आप जो है वो काम आसान हो जाता है. And मुझे भी बहुत मजा आता है वो करने में. it's fun. इसलिए मैं अभी तक कर भी रहा हूँ. नहीं तो कई बार जो है आप 50 शो 40 शो के बाद आप लगता है अच्छा बहुत हो गया. तो अब वी हैड गॉन टू यूएस द बिगनिंग ऑफ दिस ईयर. वी हैड सम 2-3 शोज ओवर देयर. तो या इट्स अ गुड प्ले. चूरन मा जे स्टोरीज छे વેરી વેરી ક્લોઝ ટુ લાઈફ. એટલે જિંદગી થી ઘસાઈને ચાલે ને એવી એવી વાર્તાઓ એવી રીતે કહેવાતી. સો એઝ અ સ્ટોરી ટેલર વોટ ડઝ ચૂરન મીન ટુ યુ. ચૂરન ઇઝ ધ થિંગ વિચ સ્ટાર્ટેડ વિચ ઇઝ ઓલ ધ રાઇટિંગ દેટ આઈ સ્ટાર્ટેડ ડુઇંગ વાઇલ આઈ વોઝ સિટિંગ એટ હોમ.
એ ત્યાંથી શરૂ થયું છે, બિકોઝ એકચ્યુઅલી હું કાંઈ નહોતો કરતો. અને અમે એઝ એન એક્ટર એની વેઝ અ લોટ ઓફ ટાઈમ્સ નોટ ડુઇંગ એનીથિંગ. હમ લોગો કા મંડે ચલતા હૈ તો 3 મહિને કા મંડે ચલતા હૈ, ઓર સન્ડે ચલતા હૈ તો 6 મહિને કા સન્ડે ચલતા હૈ. મેરે સન્ડે બડે લંબે ચલતે હૈ, 4-4, 5-5 મહિને કે સન્ડે નિકલ જાતે હૈ. મતલબ વો તબ ભી જબ મેં ટેલિવિઝન કર રહા થા તબ ભી, એક પ્રોજેક્ટ ખતમ હુઆ દૂસરા પ્રોજેક્ટ લેતે લેતે મેં અપના સન્ડે મેરા 5 મહિને કા હો જાતા થા. ઓર વો છોડ દિયા ઉસકે બાદ તો ફિર મેરે પાસ સાલ સાલ ભર કા સન્ડે થા, તો આપ ક્યા કરોગે. તો so that is how I started writing. So the Churan stories happened then, and I guess when you attempt to write, and એટલે પહેલા મને ખબર નહોતી કે મેં લખી શકતા હું કે નહીં લખી શકતા હું. I just did because આપ ખાલી બેઠે બેઠે ક્યા કરોગે. તો વો રેન્ડમ નહીં હોતા હૈ કે અચ્છા ચલો ટાઈપિંગ સીખ લેતે હૈ, અચ્છા નહીં તો ગિટાર વજા લેતે હૈ, અચ્છા તો સિલાઈ સીખ લે ક્યા, એસા કરતે કરતે વો લખના શરૂ કર દિયા કે અચ્છા ચલો લખતે હૈ. So you almost laugh at yourself and would get likhega pagal hai kya kya samajhta apna ko types but I can nahi likhenge. So but then I started writing wo and actually started from Facebook. That's also very interesting. At that time is when I joined Facebook also. To Facebook mein main dekhta tha log apna update kuch likh dete hain. To pehle naya naya tha to maine bhi kabhi koi Ghalib ka sheet dal diya, kuch aur dal diya. दिल लगा कि एक दिन मैंने कुछ अपना ऐसी लिख दिया तो लाइन का, तो ऐसे फिर मैं रोज लिखने लगा कि मैं आपका है कौन रोकने वाला है, आपके बाप का पेज है. तो आपने लिखना शुरू कर दिया उस पर एक एक दो दो लाइन तीन लाइन छोड़ दिया. एंड आई वाज न्यू टू फेसबुक तो मैं उस पर जैसे बैठे फिर 10 दिन नहीं बैठे, एक दिन ऐसा हुआ 15 दिन बाद में वापस फेसबुक पर क्या तो उसमें कॉमेंट्स, सर आप किधर है, आप लिखते क्यों नहीं है, हमको मजा आता है ये. तो हम अभी उन्होंने चढ़ा दिया मुझे झाड़ पे. So, मैंने कहा ठीक है, तो मैंने रोज लिखना शुरू कर दिया. सो दैट्स हाउ इट स्टार्टेड एक्चुअली. वो 2 लाइन्स 4 लाइन्स आधा पैरा, देन आई स्टार्ट राइटिंग स्टोरीज. सो व्हेन यू वांट टू राइट स्टोरीज व्हाट डू यू गेट दोज स्टोरीज फ्रॉम. आई बिलीव दैट्स आई गेस इट हैपेंस विद एवरीवन बिकॉज़ मारे साथ तो देखती हूँ कि आई फाउंड माय स्टोरीज फ्रॉम पीपल अराउंड मी एंड लाइफ अराउंड मी. दैट्स द नियरेस्ट एंड द बेस्ट यू कैन गेट. क्योंकि या तो आप इमेजिन करो कि रॉकेट चांद में गया फिर वहां से उड़ के सैटर्न पे गया, तो वो आपको मतलब यू डोंट अंडरस्टैंड. माने व्हेन यू टेलिंग योर ओन स्टोरीज यू गेट समथिंग टू बाइट इनटू, इट्स मोर टैंजिबल, इट्स मोर सॉलिड. सो दैट्स हाउ आई स्टार्ट राइटिंग फ्रॉम माय लाइफ अराउंड मी. तो मैंने अपने ड्राइवर के पे कहानी लिखी, अपने माँ पे कहानी लिखी, अपने बाप पे कहानी लिखी, पान वाले पे कहानी लिखी, ऐसे लिखता चला गया. तो ऐसे कुछ 40-50-60-100 कहानियां हो गई. एंड देन आई फेल्ट कि सो आई वाज राइटिंग अ ब्लॉग, सो दैट्स देन आई स्टार्टेड राइटिंग अ ब्लॉग. वो भी फेसबुक पे शुरू, सर आप ब्लॉग लिखिए, आप ब्लॉग लिखिए. 6 महीने मुझे लोग चढ़ाते रहे ब्लॉग लिखिए ब्लॉग लिखिए, मैं भी चढ़ गया हाँ ठीक है ब्लॉग लिखते हैं ब्लॉग लिखते. सो आई स्टार्टेड राइटिंग अ ब्लॉग. ब्लॉग में अभी 2 लाइन से कैसे चलेगा, तो मैंने वहां ये कहानियां लिखनी शुरू की. सो दैट्स हाउ इट स्टार्टेड. सो चूरन इज द my take off point of writing. तो और चूरन फिर यूं नाम आया, उसका नाम कुछ और था पहले, ब्लॉग का नाम कुछ और था, फिर वो आपको कीड़ा चढ़ गया लिखने लगे तो अभी आप अपने आप को लेखक मानने लगे. तो आपको हुआ कि एक काम करते हैं ये जो 100 कहानियां है. एंड माई ब्लॉग एक्चुअली देयर वाज सम कॉम्पिटिशन समवेयर एंड माइन वॉज वन ऑफ द बेस्ट 50 ब्लॉग्स. माइन वॉज द ओनली हिंदी फिक्शन ब्लॉग विच वॉज इन द फर्स्ट 50. So that is when I was like, then I felt ki, yeah, I can't take myself seriously. I mean, that type of a thing happened to me. To me laga ki, let's make a, mujhe ab kitab likhni. To wa ki ye 40 jo 80-90 kahani, so I took best of those stories, which I felt best of those stories. And I took about 30-40 stories from there. And kya naam de, sochte, phir laga, because of the way it was, mujhe laga churan iske liye theek rahega. So that's how that name came in. And I then, maine kitab likhni hai na, wo kitab maine hi likhi aur maine hi publish ki hai. It was like, koi padhe na padhe, mujhe kitab chhapni hai. So it was like, I collected stories, my friends helped me, they said, kya Raj Kamal ko dikhao, is Prakashan ko dikhao, us Prakashan ko dikhao. So they said ki, abhi, unka process hota hai pura. कि एक हाँ. तो दे विल यू हैव टू सेंड अ मैन्युस्क्रिप्ट, दे विल रीड एंड दे विल डिसाइड कि भाई yeah. वो किताब छापेंगे नहीं छापेंगे yeah. उसके बाद वो जो अगर डिसाइड करेंगे कि वो छापेंगे तो फिर वो लाइन में लगेगी, आपकी दूसरी किताबें छप रही है फिर आपकी छपेगी. तो होल प्रोसेस 8-9 मंथ्स.
तो मुझे तो पहले पॉइंट पे हो गया कि तू कौन है मुझे बताने वाला कि छपेगी कि नहीं छपेगी तू जो भी होगा, मैंने लिखा है मुझे छापना है, बात खत्म हो जाती और क्या, अभी तुम डिसाइड करोगे छापोगे नहीं करोगे तुम्हारी ऐसी। तो सैंपल बना के मैं इधर ये जेरोक्स वाले के पास गया और मैंने कहा भाई इसको छापना है तो उसने तो उसने कहा कि भाई ये तो 20,000 का 500 कॉपी छपेगी मिनिमम, उससे कम नहीं होगा। मैं गया था बस 20 कॉपी छापने, मैं कहा यार 10-20 कॉपी छाप दे, सेड नहीं सर 500 से कम नहीं छापेंगे और 20,000 लगेगा। सो आई वाज लाइक अच्छा तो राइटर बनने के लिए खाली 20,000 का खर्चा है तो तुम तो भी आई प्लेड इट सो अंडर प्लेड इट बिकॉज 500 कॉपीज मुझे भी बहुत अपने बारे में लगा नहीं ज्यादा हो जाएगा, 500 कॉपी कौन लेगा, वैसी कोई नहीं पढ़ने वाला, एक तो खुद ही छपाने चले गए। तो मैंने उसको कहा नहीं नहीं 500 ज्यादा हो जाएगा, मैंने आई फेल्ट एम्बेरसिंग माई सेल्फ कि 500 कॉपी करना क्या उसका, मैं तो 40-50 कॉपी सोच के आया था कि दोस्त में घर में सबको जबरदस्ती पकड़ा देंगे अपने पास रखेंगे। तो भी मैंने उसको डरते डरते 300 कॉपी का ऑर्डर दिया, अच्छा चलो 300 छापो 500 नहीं चाहिए। तो ऐसे वो 300 छपी, फिर मैंने फेसबुक पर डालना शुरू कर दिया, किताब लिखी, तो उसका मैंने वेबसाइट भी बनाया, सब ऐसा ड्रामा उसका पूरा किया। तो उसमें इनफैक्ट सम 120 कॉपीज वेंट आउटसाइड, मैंने किसी ने जापान में मंगाया, किसी ने अमेरिका में मंगाया, किसी ने कहीं, ऑल दोस पीपल हु लाइक योर वर्क, नाइस पीपल लाइक व्हाट एल्स ऑन फेसबुक, हु अप्रिशिएट वर्क, दे लाइक योर वर्क, सो दे सेड नहीं हमको भेजो हमको भेजो हमको भेजो। ऐसे कुछ मैंने 150-200 कॉपीज जो है सबको भेजी और बाकी अपने घरों में और दोस्तों में किसी ने कहा हमको दो तो उसको दी, किसी को जबरदस्ती दी, ऐसे करते कराते जो है so that was the whole children's story and when so now that is those stories are the podcasts then I started but jaise naya season aata to main uske sath aap ho lete ho to podcast ka season aaya to maine podcast mein kahani shuru kar di lockdown mein time hi time hai to maine youtube mein uska video bana ke dalna shuru kar diya so that's how those stories are there on youtube now So now that we are at it, yes, there is a YouTube channel, Churan the Taste of Life. Go there, like and subscribe. Do it. What kind of stories you connect to immediately, not just as a writer, but as a reader as well? What kind of things do you like to read? Anything that directly connected to life. As in like all my stories are, and anything from a slice of life, let's say. कारण के माय अंकल वाज वेरी सिक, एचआरडी मार्टे हॉस्पिटल गया था, फिर अचानक हुआ कि नहीं नहीं इनको तो सीरियस है, इनको बड़े हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा और वहां उनको सडनली वॉज पुट ऑन वेंटिलेटर सीट, द होल थिंग बिकेम वेरी वेरी सीरियस कि ये उनको क्या होगा क्या नहीं होगा। सो देयर वाज लॉट ऑफ ग्लूम एट होम एंड ऑल ऑफ अस अपार्ट बिकॉज दैट्स द अंकल आई स्टेड विद व्हेन आई कम टू बॉम्बे। मैं उनके साथ 1.5 साल 2 साल उनके घर रहा था, उनके कजन मैंने उनके बेटे माय फर्स्ट कजन्स एंड दैट केप्ट मी, मैंने और बहुत अच्छे से प्यार से उन्होंने मुझे रखा था। तो द थिंग वाज सैड और वन डे द डॉक्टर टोल्ड द सन कि भाई ऐसा है कि टेल एवरीबॉडी इन द फैमिली दैट देयर इज नॉट मच होप इन द केस एंड मतलब देयर नीड नॉट, किसी को दौड़ के आने की जरूरत नहीं है बट उनको बोल देना ये केस में खास होप नहीं है, हॉस्पिटल से जिंदा निकलेंगे कि नहीं वो डाउट है, सबको बता दो। सो इन हिज गुड फेथ कॉल्ड ऑल ऑफ देम अराउंड। अब मेरे माय अंकल एंड माय फादर एंड द फैमिली आर लाइक देयर 9 ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, 4 भाई हैं 5 बहन हैं फिर फर्स्ट कजन्स हैं तो सब, एंड दे हैव बीन वेरी क्लोज टू ईच अदर सिंस द यंग एजेस एंड ऑल दैट। तो जैसे ही मेरे कजन ने सबको फोन किया तो दो लोग आ गए कि भाई बोला है तो अभी जब तक जिंदा है तब तक देख लेते हैं बात कर लेते हैं। माय पेरेंट्स केम ओवर एंड फ्यू अदर पीपल केम ओवर कि भाई मिल लेते हैं वो एंड चलो ठीक है, दे वर स्टेइंग विद मी ओनली। अब वो वेंटिलेटर पे थे तो वेंटिलेटर में तो भी है कि भाई सांस चलाने के लिए वो रहता है, बाकी दवाई चलती रहती है तो वो कभी उनका हेल्थ स्टेडी हो जाए कभी थोड़ा गिर जाए। तो ऐसे 3-4 दिन हुआ कि भाई अरे ना ना हमें तो हालत वधारे खराब थी, अत्यारे आज का जरा थोड़ूक ठीक छे,
બોલી નથી શકતા આમ તો બેભાન છે સેમી કોન્શિયસ છે બધું ચાલતું હતું દેન આફ્ટર સિક્સ ડેઝ ઓસો તબિયત ઓર ગિર ગઈ ઓર ખરાબ હો ગઈ તો ડોક્ટર ને ફિર ઉસે કહા કે ભાઈ અબ સબકો બોલ દો જિસકો આના હૈ આ જાય અબ બસ એક દો દિન કી બાત હૈ તો દૂસરા એક રાઉન્ડ હુઆ ફોન કા દૂસરે રાઉન્ડ મેં ચાર લોગ ઓર આ ગયે અબ જો લોગ પહેલે સે આ ગયે થે વો છ દિન સે બેઠે થે તો મેરે પિતાજી એક્ચ્યુઅલી મેં સુન રહા હું મેરી માં બાપ પિતાજી બાત કરે ક્યા કરે રુકે કે જાય તો સબ કામ છોડ કે આ ગયે તો આપણે રહેવું જોઈએ કે જઈએ કે સમજ મેં નહીં રુક જાતે અભી હાલત તો ઓર ખરાબ હોગી મીન વાઇલ મમ્મી કો કિસી કા ફોન આયા લોકલ જો હોતા ને કે ભાઈ આપ આયા તો કબ મિલેંગે હમને સુના આપ શહેર મેં ફલાના ઢિમકાના તો મેં અપની મમ્મી આઈ એમ લિસનિંગ ટુ માય મધર સાઇડ ઓફ કન્વર્સેશન કે અરે નહીં નહીં ઇનકે ભાઈ કી તબિયત ખરાબ હો ગઈ તો હમ લોગ રાતો રાત જો હૈ મેં સ્વાતિ જી કે લિયે હિન્દી મેં બતા રહા તો તો નહીં નહીં ઇનકી તબિયત ખરાબ હો ગઈ તો હમ લોગ રાતો રાત દોડે દોડે આયે ઓર અભી બસ તો ઇસીલિયે તો અભી મિલ સકતે કે નહીં પતા નહીં જરા દો તીન દિન રુક જાઈએ ફિર કુછ વહાં સે બાત હુઈ નહીં વો આયે તો હમ લોગ થે અભી છ દિન હો ગયે અભી સમજ મેં નહીં આ રહા કે હમ રુકે કે જાયે તો લેકિન અભી એક દો દિન ઓર રુક કે દેખતે હૈ फिर कुछ वहां से बात हुई फिर मेरी माँ ने जवाब दिया कि अरे नहीं क्या है ना कि अगर चले जाए और फिर कुछ हो तो वापस आना पड़े एकदम से तो वो समझ में नहीं आ रहा हमको क्या और वो तो हम लोग फिर दुगना दाम दे के हमको आना पड़ेगा उस दिन भी रातों रात हम लोग आए तो हमने टिकट तो हमको बहुत महंगा पड़ा था अभी शी वॉज टॉकिंग इन ऑल हर इनोसेंस ठीक है शी डिडंट मीन एनीथिंग तो और वो सुनते सुनते अचानक कुछ ऐसा घंटी बजी मेरे दिमाग में और मेरी माँ ने फोन रखा तो मैंने मम्मी को पूछा तो व्हाट्स द डील क्या है कि मतलब अब आप इतना खर्चा कर गया तो अब उसको तो जाना ही पड़ेगा नहीं तो पैसे वसूल नहीं होंगे तो बहुत गुस्सा हो गई कि ऐसा तो हम शर्म नहीं आती है बात करो फलान ढिमकाना मेरा ये मतलब थोड़ी था कहकर नहीं नहीं मैं तो सडनली दैट होल थिंग स्ट्रक मी सो द होल स्टोरी हैज कम फ्रॉम देयर सो या इट इज अ स्लाइस ऑफ लाइफ सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट इट वाओ सो देन द कैरेक्टर्स आर आल्सो देयर वो माने जितने भी लोग हैं सब घर के आसपास कुछ नाराज है कुछ खुश है जो बाकी लोग देख के उनको समझ में आता ये कौन है आ ये वो है ये वो है ये वो है ये वो है आई एम श्योर दे वुड हैव कॉल्ड यू आ तो पहला मामा आता नहीं आ तो पहला काका आता नहीं वो थलो है आई एम श्योर हां ये बता रहे था जे लोग को जोता हुआ है बता ने घर में पोपनो को देखा तो ये लोगों ने घर में ये तुम्हारे घर में Anyway, so yeah, so slice of life is the thing. For a writer, every story is close to his or her heart. But any specific story that means a lot to you? Because sometimes I feel sometimes we write stories because there is something there and we just want to tell the story so that it's out of our system or some other reason. So is there any story which is very close to your heart? No, not in that sense. All of them are because I any story that I've written is about characters around me with whom I connect. Except that, yeah, some stories are sort of they affect you more when you're writing or every time you read them. Kind of. There is this one story about father and son, which surprisingly seems to work very well even with the men of all ages whoever reads it. माने कई बार होता ना कि बंदों को क्या है emotional कहानी से उनको इतना फर्क नहीं पड़ता type. तो लेकिन वो कोई 18 साल का लौंडा सुने या कोई मेरा दोस्त सुने या पढ़े तो उन सबको लगता है बिकॉज़ दे ऑल कनेक्ट विद दैट फादर एंड सन स्टोरी एंड द स्टोरी इज अबाउट दैट पर्टिकुलर पॉइंट व्हेन द आइस ब्रेक्स इन अ वे बिटवीन अ फादर एंड सन इन दैट सेंस मेनी अ टाइम्स जैसे हमारे यहाँ और भी घरों में होता है कि वो बाप दोस्त नहीं होता है वो बाप होता है उसके साथ जो है तमीज से बात की जाती है ही इज नॉट अ फ्रेंड ऑफ योर्स बट देन एट सम पॉइंट ऑफ टाइम इट हैपेंस दैट वो सारा बोझ जो है वो मैंने हवा हो जाता है the whole thing sort of vaporizes and suddenly you feel oh acha it's not that bad ye baap itna bura nahi yaar ye to banda cool hai so there it's that story and then there's another with the mother to ye ek do kahani hai which you read every time which is sort of the effect you every time I read it sort of takes into that world kind of thing I am suddenly thinking about you know my parents and so I because these are some things where દરેક પેરેન્ટ્સ અને બચ્ચાઓના રિલેશનશિપ ભલે બધા જુદા હોય પણ અમુક વસ્તુઓ કોમન જ હોય છે હંમેશા હા એ કોમન જ હોય નહીં There's my the story of the mother is કે એક વાર હું ક્યાં ખરીદ દુકાનમાં રિબોક કેમ કે જૂતા ના ક્યાં દુકાનમાં હતો ઇન ઓર્બિટ માં કે ક્યાં એન્ડ આઈ સડનલી હર્ડ ધીસ વન કિડ નહીં લેના હે તો લેકે ક્યું આતી હો કરકે જો ઉસને માં પે ખૂબ જોર સે ચિલ્લાયા
अभी माँ बेचारी कोशिश, वो जूता जो था वो कुछ 7,000 का ऐसा कुछ था, और माँ दुकानदार को बोल रही है कि इतना महंगा जूता आप दिखा क्यों रहे हो बच्चे को, ये 6 महीने में इसका पाँव बड़ा हो जाएगा। नहीं, कुछ कम दिखाओ बेटा, ये नहीं बे, और बेटा जो एकदम फट गया। और वो जो है इतनी जोर से चिल्ला, पैसे नहीं हो तो क्यों लेके आई हो करके उसने कुछ ऐसा बोल दिया। अभी वो तो बच्चा है, उसने गुस्से बोल दिया और पूरी दुकान जो है देखने लगी उसकी तरफ, और वो माँ बेचारी सोच रही कि अब मैं किधर देखूंगी। तो इसने तो सडनली आई रिमेम्बर कि यार मैंने भी तो ऐसा कुछ किया था। तो वो कहानी वहां से आपने लिखी कि अरे हाँ यार मैं गया था तो मैंने भी ऐसा किया था। सो दैट्स अनदर स्टोरी, सो यू कनेक्ट मोर टू दीज स्टोरीज व्हेन यू। Apart from children, what's happening? नहीं, अभी तो कुछ नहीं, अभी माने राइट नाउ तो एज थिंग स्टैंड्स दूर दूर तक कुछ पता नहीं है, सब खाली मामला है। माने आई वाज अप्रैल में आई वाज सपोज टू बी इन कोलकाता फॉर अ फिल्म, राइट नाउ आई वाज सपोज टू बी इन ऊटी फॉर अ वेब सीरीज। तो अब तो पता ही नहीं शूटिंग कब शुरू होगा कब नहीं होगा। सो नो देयर इज नथिंग राइट, यू डोंट नो, बट पीपल डू बिलीव के अभी लॉकडाउन हट जाएगा, अभी लॉकडाउन हट जाएगा। सो एवरी 15 days सम कास्टिंग डायरेक्टर कॉल्स यू, दैट्स अबाउट इट, नथिंग एल्स। कब होगा क्या मालूम। So, how the lockdown has been for you? Are you a people's person के हाँ शो घरे जो हमारे कोई ने मालूम नहीं पड़े, small talk नहीं करवे पड़े, एनो आनंद आवे छे तमने? ए तो आमनो तो करतो कोई दिन, एटले मने Yeah, नेवर of केयर्ड course, फॉर इट। I definitely know that. नहीं, आई फिगर्ड दैट माय लाइफस्टाइल इटसेल्फ इज लॉकडाउन इज व्हाट आई फिगर्ड। मने एनु नाम छे लॉकडाउन, એટલે એના ઉપર મને વાંધો નથી। મોસ્ટલી આઈ સ્પેન્ડ માય ટાઈમ એટ હોમ, આઈ હેવ નોટ ફેલ્ટ દેટ પ્રેશર કી ઘર સે બહાર નીકળના, ઘર સે બહાર નીકળના, ઘર સે બહાર નીકળના, ક્યુંકી મેં અગર શૂટિંગ નહીં હોતી તો મેં ઘર સે બહાર નીકળતા નહીં હું વૈસે ભી। और जैसे पहले जब मैं नया नया मलाड में रहने आया था तो फर्स्ट डिसेंट रेस्टोरेंट वॉज इन लोखंड वाला, और फर्स्ट बिग शॉप वॉज इन लोखंड वाला, तो वहां तक जाना पड़ता था। तो यू फिर डिडंट हैव इनऑर्बिट आया, तो इनऑर्बिट से आगे मैंने जाना बंद कर दिया, और अब बिल्कुल मेरे घर के 2 मिनट के रास्ते पे इन्फिनिटी आ गया, तो मैं उससे आगे नहीं जाता हूँ। तो बहुत मुझे जाना हो तो इन्फिनिटी तक जाता हूँ। माई वाइफ इज रिलीव, और किसी दिन आपको समाचार मिले कि बीवी भाग गई तो उसकी वजह यही होगी कि कहीं जाता नहीं, घर पर बैठा रहता है। बट देन द थिंग इज कि इतना ट्रैफिक और ये सब रहता है, हु वांट्स टू गो आउट शूटिंग के वक्त, वैसे ही इतना भागते रहे, एक एक जगह जाने के लिए घंटा घंटा लग जाता है। सो इट्स वेरी बोरिंग। I will not deny that. और कहीं मैं वैसे ही बहुत एक एक सवाल आप पूछती है, मैं इतना लंबी कहानी सुना रहा हूँ, मैं बोलने लगता हूँ तो बहुत बोलता हूँ। आई ऑलवेज पुट माई फुट इन माई माउथ वेरेवर आई गो, सो द बेस्ट थिंग इज आई कीप इट होम। If I be really frank, I was like, I hope he talks because I met you just once and I was not sure whether I thought he'll be like very Yeah, serious नहीं, I'm about it. told that I've changed my वाइफ में, सुनीता ने बदल दिया मुझे, ऐसा मैं सुनता रहता हूँ, तो मे बी दैट्स दैट। Wow, so credit goes to सो her. वी हैव सीन, सो बट नेवर माइंड, So जो भी है सही। all the women listening to this conversation should be hopeful that they can change their husbands. I mean, नहीं, चेंज वो तो तीसरा आदमी बोल रहा होता है, वो बोलने तो उसको जो बोलना है ठीक है। right. आई Definitely गेस happy यू about आल्सो it. चेंज ओवर टाइम। Exactly. रणदीप वसावड़ा हैज सेड दी स्टोरी शुड कम ऑन स्क्रीन, प्रोड्यूसर चाहिए तुम बन जाओ प्लीज। But no, I also feel that we need good stories to be told. And हमें तो there are so many OTT platforms. I'm sure. या इवन रणदीप डजंट गो आउट ऑफ हिज कंपाउंड, ये तो मुझसे भी खराब है, मैं तो फिर भी इन्फिनिटी तक चला जाता हूँ। Reading, writing, acting. Yes, we know that. What else interests you? What else? I'm normally doing nothing actually interests me. माने I just do nothing. I just मैं खिड़की पे खड़े खड़े 4 घंटे निकाल सकता हूँ बिना कुछ किए। गिटार इंटरेस्ट मी इन द सेंस दैट आई एम ट्राइंग टू लर्न इट फॉर लास्ट 20 years, अभी भी सीख ही रहा हूँ मैं। तो उसमें इंटरेस्ट मेरा अभी भी है। आई एम अ बाथरूम सिंगर एंड आई एम लर्निंग गिटार फॉर लास्ट, आई हैव येट टू फिगर आउट इवन द फर्स्ट नोट ऑफ गिटार फॉर लास्ट 20 years, बट आई एम इंटरेस्टेड इन इट। I'll get there someday. When you're That's my standing at the interest. window looking outside for 4 hours, I think you should try that. उस पे भी चूरन में कहानी है कि मैं कैसे बैठे बैठे पूरा दिन निकाल लेता हूँ, उस पे 4 पेज की कहानी But that's है। an interesting thing because I'm sure looking out of the window, you are looking at stories.
आई डोंट नो मैंने इफ आई एम लुकिंग और नॉट पता नहीं बट आई हैव रिटन अ स्टोरी अबाउट इट कि मैं खिड़की पे खड़ा था फिर एक मैंने प्लेन को देखा फिर जब तक वो ओझल नहीं हो गया तब तक देखता रहा फिर नीचे देखा तो दो कुत्ते भौंक रहे थे फिर उनको देखा फिर ऐसा सब फिर सब्जी वाला गया ऐसे करते करते यू आर टी पर्सन और अ कॉफी पर्सन या डिपेंड्स इफ आई एम एट होम आई ड्रिंक टी इफ आई एम एनीवेयर आउटसाइड आई टेक कॉफी बिकॉज आई एम वेरी फिनिकी अबाउट माय टी सो देन आई गो आउटसाइड देन आई एम वेरी सॉर्ट ऑफ कॉन्शियस अबाउट कि किसी को बोलूंगा वो बोलेगा दस रहन दे मत मत पीछा बिकॉज आई हैव 20 ये ऐसा चाहिए वैसा चाहिए उसमें ऐसा होना चाहिए उसको ऐसा करना इसको ऐसा करना उसमें दूध ज्यादा नहीं होना चाहिए चीनी ज्यादा नहीं होनी चाहिए चाय उतनी होनी चाहिए तो कोई बोलेगा रहन दे तू पानी पी और जा सो कॉफी इज सेफर दे कैन सॉर्ट ऑफ ह्यूज डिमांड टू सिंग फ्रॉम नागर मंडल गरवाई करवा लो तुम लोग मतलब नागर मंडल अरे मैं आज ही गाना गा रहा था उसका उस फिल्म का सुन चलो जितेंद्र हेमा मालिनी और धर्मेंद्र स्पेशल अपीयरेंस में था तूने चाबी तूने साड़ी मैं उरस ली है चाबियां घर की एक ही ख्वाब कई बार करवी चुप करो गरबा फरबा नहीं होगा खैर हो गया देखा है मैंने तूने साड़ी में उरस ली है चाबियां घर की और चली आई है बस यूं ही मेरा हाथ पकड़ कर ओके इससे ज्यादा नहीं बहुत हो गया It was lovely and I know that a lot of people are a fan of your voice including me. Thank you very much.